जय हिंद। नमस्कार दोस्तों, मैं सुनील राउत स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube चैनल A to Z फोरम में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं CRPF हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल ASI। ये ASI भी है साथ में, ASI स्टेनो भर्ती 2023 के बारे में, जिसकी टोटल पोस्टें हैं आपकी 1458 और HCM की इसके अंदर पोस्टें हैं 1315 और ASI की पोस्टें हैं 143। तो दोस्तों, इसके अंदर हम बात करेंगे कि रिजल्ट आपका कब आएगा। रिजल्ट कब आएगा क्या कि दोस्तों, काफ़ी बच्चों के कमेंट आते हैं, पर्सनली बच्चे टेलीग्राम पर मैसेज करते हैं कि सर इसका रिजल्ट कब तक आएगा। तो दोस्तों, आपको मैं एक्सपेक्टेड डेट भी बताऊंगा कि रिजल्ट इसका कब तक आएगा और इसके टाइपिंग टेस्ट कैसे होती हैं। जैसा कि आपने थंबनेल में देख लिया है कि इसके टाइपिंग टेस्ट सबसे अलग हैं। जितनी भी HCM की भर्ती होती है, जैसे CISF की हो गई, BSF की हो गई, तो इनके अंदर टाइपिंग टेस्ट थोड़े अलग होते हैं। तो इसका सबसे अलग क्या है वो भी आपको मैं दिखाऊंगा और इसकी एक्सपेक्टेड कट ऑफ क्या रह सकती है। क्या कि दोस्तों, इसकी कट ऑफ कम जाएगी, आपको मैं दिखाऊंगा कैटेगरी वाइज, ऑल कैटेगरी वाइज बताऊंगा इसकी कट ऑफ कितनी जा सकती है। अच्छे तरीके से वीडियो के एंड तक बने रहिए। तो चलिए दोस्तों, ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते, इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले है दोस्तों आपका टाइपिंग ऑन स्क्रीन। तो दोस्तों, जैसे अपनी जितनी भी HCM की भर्ती देखी है, तो उनके अंदर आपको एक जैसे मटेरियल दिया जाता है, एक पेज दिया जाता है टाइप करके कि ये आपको स्क्रीन के ऊपर टाइप करना है, या फिर आपको दिया जाता है अखबार, या फिर आपको अखबार भी दिया जा सकता है, इन दोनों में से एक। लेकिन इसके अंदर आपको ये नहीं मिलेगा, इसके अंदर आपको स्क्रीन पर ही, जो कंप्यूटर होगा उसकी स्क्रीन पर ही सब कुछ मटेरियल रहेगा, आपको वो सेम टू सेम टाइप करना रहेगा। तो ये है दोस्तों, इसका स्क्रीन के ऊपर टाइपिंग करनी है। और जो हिंदी के अंदर टाइपिंग आपकी, आपको मैं समझा दूं अच्छे तरीके से, हिंदी के अंदर 35 वर्ड पर मिनट ये आपकी स्पीड होनी चाहिए। इससे आपकी 5 ज़्यादा ही होनी चाहिए, तभी आप सिलेक्शन ले पाओगे। इंग्लिश के अंदर 35 वर्ड पर मिनट। और दोस्तों, इसके अंदर 5% गलती माफ होती है। जो मैंने आपको ये बताया है, इसके अंदर टोटल आपके 400 वर्ड होती हैं, इनको टाइप करना रहता है। इसमें से 20 वर्ड, जो 20 वर्ड हैं, ये आपको माफ़ किए जाएंगे। इसमें से अगर 20 वर्ड की गलती कर देते हो तो वो आपको माफ़ होगी, यानी कि 5% गलती माफ़ होती है। और दोस्तों, जो हिंदी है लिखा गया है, हिंदी के अंदर जो आपका जो फ़ॉन्ट रहता है, अभी से आप इस फ़ॉन्ट के ऊपर तैयारी कर सकते हो। जो हिंदी का फ़ॉन्ट रहता है वो रहता है आपका मंगल फ़ॉन्ट। आप जब टाइप करते हो तो इसके अंदर मंगल फ़ॉन्ट के अंदर टाइप करना सीखो, तभी आप सिलेक्शन ले पाओगे। अभी है दोस्तों नेक्स्ट आपका कट ऑफ। कट ऑफ है दोस्तों, ये कट ऑफ आपकी बनाई गई है गूगल फॉर्म के आधार पर। गूगल फॉर्म, गूगल फॉर्म के आधार पर बनाई गई कट ऑफ है। और दोस्तों, ये कट ऑफ आपकी सेफ है, सेफ फॉर टाइपिंग, टाइपिंग टेस्ट, सेफ फॉर टाइपिंग टेस्ट। यानी कि इस स्कोर से आपका टाइपिंग के लिए नाम जरूर आएगा, 101% आएगा। और दोस्तों, जो आपकी एक कट ऑफ है, ये गूगल फॉर्म के आधार पर बनाई गई है। जनरल के अंदर 55 प्लस अगर आपके सही हैं तो आप बिल्कुल सेफ हो। OBC के अंदर 53 प्लस आप बिल्कुल सेफ हो। SC के अंदर 48 प्लस सेफ हो। ST के अंदर 44 प्लस आप बिल्कुल सेफ हो। EWS कैटेगरी के अंदर 50 आप बिल्कुल सेफ हो। तो ये है दोस्तों आपका पूरा डाटा CRPF HCM भर्ती 2023 को लेकर। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।